मॉर्निंग फ्रेंड, मैं डॉक्टर चित्रांगद। का हाल है सर जी आपका? हाँ, का हाल है? ठीक है। प्रैक्टिस चल रहा कि नहीं अपना? चल रहा है। ये थोड़ा सा आपका दर्द है यहाँ? दर्द नहीं है यहाँ? दर्द ऊपर कर रहा था। ये वाला ना, ये है ना? गैस भी बनता ना? ये है आपका थोड़ा सा वहाँ जब दबाए हैं है ये ना? तो लग रहा था कि गैस डिस्चार्ज होगा, ऐसे फील हो रहा था। ये वाला आपका है। ये ट्रांसवर्स प्रोसेस है, ये स्पाइनस प्रोसेस है, ठीक है? थोड़ा सा लूज रखेंगे बॉडी, ठीक ना? आप सीधा नहीं है, थोड़ा सा पैर और इधर कर लीजिए। थोड़ा सा लूज रखेंगे डॉक्टर साहब, एकदम शरीर को लूज रखना है, टाइट नहीं करना, ठीक है? और सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, सांस छोड़िए, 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 ठीक है ना? फिर आप फिर उसी तरह से करेंगे, सांस लेना तो छोड़ देना थोड़ी देर के लिए। छोड़ दीजिए, ठीक है ना? कोई दिक्कत? फिर सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, सही। सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, फिर लीजिए, छोड़ दीजिए, ठीक है? सांस लीजिए, छोड़िए, एक बार और, छोड़िए, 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 सीधा करिए, सीधा करिए, ठीक है? लूज रखिए, लूज रखिए, छोड़िए, छोड़िए, सर छोड़ दीजिए, हमारे हाथ को छोड़िए, ढीला नहीं किए हैं, छोड़ दीजिए, आप डॉक्टर साहब छोड़ दीजिए एकदम, लूज करिए, सांस लीजिए, छोड़िए, आप हिलाइए मत, कुछ न करिए, एकदम रहने दीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला, सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, शरीर को लूज लूज लूज, ये ना टाइट कर दे रहे हैं ना, पहलवानी शरीर नहीं गर्दन पहलवानी का तो एक्चुअली अब लूज है, अब सही है। इसका मतलब सबकी बॉडी फ्री होती है डॉक्टर साहब, हाँ? पर जब आप लड़त रहनी तो लड़त रहनी, थोड़ा सा लूज रखेंगे तो आपको जो है दिक्कत नहीं होगा। हाँ, सांस लीजिए, छोड़ दीजिए,
छोड़ दीजिए, लूज रखेंगे। ठीक, इस तरह से होगा। थोड़ा सा आप करवट हो जाएंगे, आपको पीस। और उधर देखिए, हाँ, रोटेट करके बॉडी को रोटेट करिए, रोटेट करेंगे उधर। थोड़ा सा लूज रखेंगे शरीर को, लूज नहीं है, गिरेंगे नहीं। आप जहाँ जाने जा रहा है आप उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। सीधा रखिए, डरिए मत, हम गिरने नहीं देंगे। सांस लीजिए, छोड़िए। तब पहले कुश्ती लड़ा करते थे ना, बहुत तेज। 16 लोगों से लगातार बाजते थे। पहले गांव में ऐसा ही बहुत होता था। अब तो लोग केवल, अब ये पद्धत अपने यहाँ की है। अब आज इसको कायरोथेरेपी नाम दे करके फॉरेन वाले जो इसका बहुत बढ़िया यूज कर रहे हैं, ठीक ना। हम लोग कुश्ती लड़ते थे, ठीक ना, उस तब भी हम इसको दिया करते थे कभी कुछ कुछ। लेकिन आज इसका ये ऐसे ऐसे करिए, उधर देखिए, उधर देखिए, हाँ, इसको उसी तरह करिए पीलो पर। सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए। ओके ना, कोई दिक्कत है आपको? हाँ, पैर दीजिए में। थोड़ा सा ऊपर चलिए, ठंडी में आपको दिक्कत रहता है? हाँ, इसमें रहता है। इसमें एक्सीडेंट हुआ था एक बार। इसमें इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, कर सकते हैं। नहीं, दिक्कत नहीं। थोड़ा सा बैठिए, आप सीधा रखें बॉडी को, सीधा, थोड़ा सा ढीला ढीला रूज रखिए, इसको सीधा रखिए। इसको रख, पकड़ना नहीं, वैसे कर देना वही। अच्छा। ढील नहीं कर रहा है। बहुत शुगर है क्या आपको? नहीं, क्यों शोल्डर इतना टाइट हो रहा है? बहुत बनावट सही काठ जैसे है, आसानी से नहीं होला जी। लूज लूज रखिए। हुआ नहीं इसका? जितना ही लूज रखेंगे, जहाँ जिस आर्गन का उस आर्गन का अच्छा से होगा, ठीक है। शोल्डर का सीधा स्टेप, इसको जाने दीजिए, ऐसे ही रहने दीजिए, मोड़िए मत, ऐसे ही जाने दीजिए, ऊपर जाने दीजिए। इस तरह से होगा। लूज करिए, लूज रखिए। और डॉक्टर साहब थोड़ा सा टहल के बताइए कैसा है।